अस्माक प्रस्तुति प्रचल शिपि युटी शिक्षाशास्त्री बी एड तरी ते आलोचना अस्मा प्रचलस्म व्याकरणशास्त्र उपरी 70 प्रश्न पश्य तो सिद्धांतकम्मदी तत्व लेखक किद्धातकम्मदी इत्यस्य तत्वधिनी टीकाया व्याख्या करता कह इति प्रश्न अस्त तभी तो सिद्धांत कौमुदी ऊपर जो तत्वधिनी टीका रही से कहार किए दे ज्ञानेन्द्र सरस्वती ठीक अच्छे प्रश्न आसवधिनी व्याख्या के नृतम बहुत इंपर्टाट को देखिए ज्ञानेंद्र सरस्वती तत्ववधीन तो तो व्याख्या सिद्धांत कुमोदी भट्टजीरी दंगर तथा तो सेवेन्टी वन प्रश्न सिद्धांत कुमोदी इतिहास बाड़ मनोरमा व्याख्या सज्जनकर्ता आचार्य कहा ये प्रसिद्ध प्रश्न बहुत समय आसे प्रसिद्ध टीका সিদ্ধান্ত কৌমুদি উপরে সিদ্ধান্ত কৌমুদি ইতিহাসীয় বা মনোরমা ব্যাখ্যা স্জনকর্তা বা টিকাকারসুদেব দীক্ষিত তবে মনে রাখা পড়ব ভট্টিদার যে সিদ্ধান্ত কৌমুদি রয়েছে সে কৌমুদি গ্রন্থর তত্ত্বাবধিনি জ্ঞানে সরস্বতী এবং বাড় বাসুদেব দীক্ষিত सेवेन्टी टू प्रश्न पाणीनी महोदय से अष्टे अध्याया प्रत्येक अध्याय कति पादा उप विभाग च वर्तंटे चतर पादा तो पाणीनी महोदय जो अष्टाध्यायी ग्रंथ रही अष्टाध्यायी ग्रंथ आठ गोटी अध्याय रही प्रत्येक अध्याय पाद संख्या रही चार तेज टोटल आठ सौ बत्तीस बत्तीस पाद रही प्रश्न अस्त अष्टाध्याय प्रथम अध्याय से विषय किमस्ते शास्त्र उपयोगी संज्ञा परिभाषा संकलन सेवन पर कस्मिन अध्याय समास कारक विवेचनमस्त द्वितीय अध्याय से प्रतिपद्य विषय अस्त समास कारक तृतीय अध्याय अष्टाध्यायी ग्रंथ तृतीय अध्याय विषय कृत प्रत्ययः कृत प्रत्ययाश्च तथा 76 प्रश्न तद्धितानां विमर्शः कस्मिन् अध्याये अस्ति चतुर्थ पञ्चम अध्याय 4 नंबर 5 नंबर अध्याये तद्धित विमर्श रहेछि तथा 77 षष्ठ अध्याय कस्या विमर्श वर्तते तीन सदी संधि स्वरनीयमानम इंपोर्टेंट दृष्टि एव वयम पश्याम आलोचयाम ये प्रश्न पश्यंतु अष्टाध्याये विवेच्य विषय के सी अष्टम अध्याय अंतिम अध्यायस्य से प्रतिपाद्य विषय अष्टाध्यायी इत्यस्य ग्रंथस्य अष्टम अध्याय से प्रतिपाद्य विषय अस्ति दीतो विधानम सौर वैदिकी प्रक्रिया संधि सो शृणतो विधानम শতাম শতমো অধ্যায়ে বা অতিমধ্যা প্রত্যয় আছে এটি ওন প্রশ্ন ইম্পর্টেন্ট কাতার কাত অন্য বরুচি এটি টু পাণিমহোদ মহা পাণি মহানব্যকরণ অষ্টাধ্যা গ্রন্থ রচনাকার न तो कवल स व्याकरण केवल अभी तो एक कवि अभी अस्त का महाकाव्य महाकाव्यमित अस्टोवतीजय प्रश्न आगमति जामूवती विजय महाकाव्य क्या अस्टी तरी पाणीने महोदय से अस्तव जाोववतीजय महाकाव्यम तो वह कात्यायन है, कात्यायन कहा भारती का कारा कात्यायन हाँ तस्या केवल नौ तू आशी व्याकरण के आसी अभी तू आशी आ कवितम सक्ति तस्या महाकव्य सिय नाम है शक्ति सर्गा हरणम सर्गा हरणम कात्यायन से महाकव्य है त्रिप्रसनागो में से तीसरगारण महाकाव्यम् केन विरचितम् कात्यायने न। त्रिही कात्यायनस्य अन्यानि कानि रचना कार्यानि संदेह। एडी पर प्रश्न आती। कात्यायनस्मृति उभय सारिका भानाहा परुपकवैम वदामहा आ भ्राजस्लकाहा इति। एटी फाइव पाणीन व्याण से प्रक्रिया परंपराया केन पाणीनीयग्रंथ सेरोवता एडी धर्मकृतिटी प्रक्रिया प्रक्रियाकौमुदी कस्य रचना रमचंद्र प्रक्रिया प्रक्रियाकौमुदी ग्रंथ एडी एट् प्रश्न इपर्डेन्टस्त సిద్ధాంత సిద్ధాంతకౌముదీ గ్రంథే కతి ప్రకరణాన్ని సార్ సిద్ధాంత సిద్ధాంతకౌముదీ విషయస్మిన్ అప్పు అస్మాకమ్మాచన జాతం ఆన్లైన్ క్లాస్ సిద్ధాంత సిద్ధాంతకౌముదీ గ్రంథే కతి ప్రకరణాని సార్ తర్ే చతుర్దశ ప్రకరణాన్ని సంత ఎయిట్ నైన్ ప్రశ్న సిద్ధాంత సిద్ధాంతకౌముదీ ఇ ప్రథమ ప్రకరణం కిం పశ్యంతు प्रथम प्रकरण से संज्ञा प्रकरण प्रथम प्रकरण से नाम संज्ञा प्रकरण तथे तो परिभाषा प्रकरण क्रम किमस् तो प्रथम प्रकरण संज्ञा प्रकरण ग्रंथस्य ग्रंथ द्वित प्रकरण अस्त परिभाषा तथा तो तृतीय संधि चतुसुबंत पंचम अव्यय ष्ठ स्त्री सप्तम प्रकरण किं वर्णित अस्त इंपनमें सप्तम प्रकरण से प्रतिप्य विषय कार वर्णितषय कारक का प्रकरण हम अष्टी, तदेवा नवम महाश्ती किमना अष्टम अष्टी समास प्रकरण हैं सिया क्रमाश्ती अष्टमा, नवम प्रकरण में किम वर्णित हम अष्टी तद्धीता हां दसम प्रकरण हैं प्रतिपद्य विषय हैं अष्टी तीन अंद्र प्रकरण हम, इन्हें ताती प्रक्रिया कस्मिन प्रकरण में एकादश प्रकरण में प्रकरणे कस्मिन प त्रयोदश प्रकरणे किमस्ति वैदिक प्रकरणमेव इपडंडस्ति त्रयोदश प्रकरण सिद्धान्तकौमुदी इत्यस्य अंतिम प्रकरण अस्ति सौर प्रकरण तथा अन्य एक व्याकरणग्रंथ अस्ति मनोरमा मंडनम भानुजी दीक्षित महोदय තේව භ්‍යාකරන භගමේශ්‍යය බෘහෝතුමග්‍රන්ථ කහ, භ්‍යාකරන සිද්ධාන්ත සුධානීති. විශේවර පණ්ඩෙ මොහදසිය ග්‍යාකරන සිීද්ාන්ත සුධානති. ්‍යාකනය ඒ බෘහත්‍රන් භගමය සයන්. अष्ट अध्यायः कति कतिस्लकः विद्यंते सहस्रमेवः अष्ट कति पदः संदी अर्हि प्रति अध्याये चतुरह पदः हाये वसंदी तथे अष्ट दीप त्रिंसत द्वात्रिंग सत मैं बताऊँ मैं थर्टी टू द्वात्रिंग सत महावास्यकर व्याकरण सिया कथी सूत्राणाम व्याख्या और महाभाष्यकार महावास्यकार पतंजलि महादया ना पानी ने व्याकरण सिया नमोष्ठा अध्यायी सूत्राणम वन थाउजेंड सेवेन हंड्रेड टेन सूत्राणम सत्रों सदस तो अनेना आ भाष्य दत्तम पतंजलि महादयना महाभाष्य कति अध्याय हा संति महाभाष्य भी अष्टो अध्याय हा संति केशु विभाजित आस्ति ये पढ़ान नोट करवंतु पतंजले पतंजलि जडी महादस्य महाभासी कति अध्याय संति एवं रूपेण प्रश्नागमसति तथा वा आ, केशु केसु विभाजित अस्ति अध्याय गुडी कु कीपरि विभाजित करा जाए व को, को नामकरण करा जाए अन्हि केसु अन्हि केसु अन्हि कम इति उच्यते न्हीने किम तात्पर्य का परिभाषा तेने किम तात्पर्य यार परिभाषा हो दिवस अन्हिक कहले दिवस इंपर्टेन् पशु महाभाष्ये कति का सकती नोट कहा पंचाश्त आह्ही का सकती एटी फाइव महावासी कति प्रत्याहार सूत्राण व्याख्यान अभवन महावासी कति प्रत्याहार सूत्राण व्याख्यान अभवन अष्ट सूत्राण प्रश्न नंबर वन वन फोर महेश्वर सूत्रेश कर्णस दिवार प्रयोग होती प्रश्न अस्त महा महेश्वर सूत्रसु कम महेश्वर कस्य क्यंजनवर्ण से दिवार प्रयोग अस्त इटेट होकार से होकर दिवार प्रयोग बहेशसूत्र संज्ञापरिभाषा विषय वालोचय डबल वन फाइव प्रश्न अस्त कस्य महेश्वर सूत्रेशु ओकार उच्चारणार्थ मात्रम न भूत इत संज्ञा अस्त कस्य महेश्वर सूत्रेशु ओकार उच्चारणार्थ मात्रम न भूत इत संज्ञक अस्त तरी लौण सूत्रे इपटन लौण सूत्रे अकार इत संज्ञा क स्वीकरणीय प्रयोजन लोणसूत्र ओकारर ईथ संज्ञा ग्रहण करार प्रयोजन कि कर एमध्ये इम्पटा र प्रत्याहार निर्माण र प्रत्याहार निर्माण एकमात्र प्रयोजन प्रश्न आस र प्रत्याहारे कि वर्णा आगती र प्रत्याहारे आगती रड इपड नस्ती तथा प्रश्न अस्ति माहेश्वर सूत्रे कति प्रत्याहारः भवन्ति 42 सिद्धांत कौमुदी दृष्ट्या यदि वयम् पश्याम 44 सर्वेषम सर्व व्यंजन प्रत्याहाराणां वधकं प्रत्याहारकः अस्ति एमिते एक प्रत्याहार अचि जे समस्त स्वर एवं व्यंजन प्रत्याहर बधक होत्याहार ओ प्रत्याहार और प्रत्याहार द्वारा समस्त स्वर व्यंजन गुड़ को बुझा जाए ओच प्रत्याहारेण कस्य भवति ओच प्रत्याहारेण समस्त स्वराण अभिधान बाध्यम भवति कहिले समस्त को बजाएँ समस्त व्यंजन वर्ण कस्में प्रत्याहारे ग्रहण बोति हॉड प्रतहार हॉड्युक् व्यंजन तथा पंचांग पशन किमस्ति पंचांग किमस् नाम सूत्रपाठ गणप धातुपाठिंगाशासन वन टू थ्री प्रश्न अस्त पाणीनीमदय गुर कचार्य उपवर्षाचार्य वा उपवर्षाचार्य पाणीमेंस गुहरा आसा सूत्र कति प्रकार कूत्री ष् प्रकार संज्ञा परिभाषा विधि नियम अतिदेश अधिकारश्च षटसूत्रानि भवन्ति संज्ञा परिभाषा विधि नियम अतिदेश अधिकारः संज्ञा परिभाषा विधि नियम अतिदेश अधिकारः तदा तो इपडनस्ति पश्यन्तु पंडित प्रवरः भट्टदिदिकि तस्य पदोशास्त्रीय ग्रन्थ के सन्ति ಸಿದ್ಧಾಂತ ಭಟ್ಜಿಲೀಕ್ಷಿತ ಸಿದ್ಧಾಂತಕಮಿ ಪ್ರೌಢಮನೋರಮಾ ಶಬ್ಧಕೌಸ್ ವ್ಯಾಭೂಷಣಸಾರಿಕಾ ನೋಟ್ ಕೂನ್ ಭಟ್ ಭಟ್ಜಿಲಿಖಿತಸ ಪದಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಕೃತಿಯ ಸಂತ ಸಿಂತಕಮು ಪ್ರೌಢಮನೋರಮಕಸ್ತುಭ ವ್ಯಾಕರಣಕಾರಿ तदव तो वाटवधिकि तो सास्तिया दरव सास्तिया ग्रंथः के सन्ति 343 सेतु तिथि निर्णय प्रवर निर्णय चतुर्विंशक्ति मतः व्याख्या सूत्रस्य लक्षणं किं अल्पखेरम असंदिगदं सार्वत्वविसत्तम मुखं ఔస్తవం అనవద్యం చ సూత్రం సూత్రవిద విదు ఇది సూత్రణం వార్తికస్ కం లక్షణం ఉనుక్తక్తం చింత ప్రవర్త్రంథం వార్తికం ప్రహు వార్తికజ్ఞావి వార్తికం భాష్యం సూత్ర వర్ణ్యే तत्र वर्णे सूत्रानुसारे भी सौरपदा च वर्ण्यंते भाष्य भाष्य विदह विदु वन थर्टी थ्री प्रश्न व्याख्यानस्य से कति अंगा व्याख्यान से कति अंगा आद तो पदोच्छेद पदार्थ उक्ति विग्रह बाक्यजना आक्षेप सामधान एव रूपेण सडंगाणि संति एव व्याख्यानस्य अपि पदच्छेद पदोक्ती विग्रह वाक्ययजना अखेप समाधानः प्रातिपदिकः कम् कथयति प्रातिपदिकः कम् कथयति 131 प्रश्ना धातु एवं प्रयत्नेन सह धातु एवं क्योंकि हम प्रयत्नना प्रत्येक सह धातु एवं प्रत्येक सह समस्त सार्थक शब्दाहां समास एवं तद्धिता प्रतिपद्धि -प्रति का संयंजा भवन्ति। धातु प्रत्येक सह समस्त सार्थक शब्दाहां समास एवं तद्धीता नाम प्रति अदि संयंजा एवं का, -का संयंजा भवते। इंपोर्टेंट वन थ्री टू प्रश्न इति कस्य नाम अस्ति गणोर्दीय महाभाष्यकार पतंजलि नाम अस्ति व्याकरण मते कति प्रमाणानि कानि च तानि तर्हि पञ्च प्रमाणानि सन्ति प्रत्यक्ष अनुमान शब्द अभ्यास अदृष्ट व्याकरण मते बाण्यः काः तीत्र वाणी हसन्ति पश्यन्ति मध्यम वाक्ໄखरी स्फोटवादः कस्य प्रतिपाद्य वर्तते व्याकरणस्य शब्दरत्न इत्यस्य लेखकः हरि दीक्षितः अष्टाध्यायी वृति इत्यस्य लेखकः वररुचि अष्टाध्यायी वृति इवदनस्ते अष्टाध्यायी फास्य वृति इत्यस्य लेखकः दयानन्द सरस्वती रूपमलाईति इत्यस्य लेखकः विमाला सरस्वती प्रक्रिया सोर्पति ग्रंथ लेखक अस्त नागेश भट्टी महाभाष्यीपिकेखक भतृहरीपणस्थ महाभाष्यदी भतृहरी महोदय लिखिता कियती मुख्यान व्याकरण अष्ट नव वन वा। फू प्रश्न पाणी क्षेत्र से पाकिस्तान स्थित लाहर सेक पानी गिकपुत्रेण गण्य ज्ञाते ज्ञाए थे, ग्याया थे पुत्र दाखी पुत्र तो पाणीनी रूपेण पतंजलि